जी दोस्तों, हमारे पास ये एक नॉन इन्वर्टर डीप फ्रीज़र था जिसको हमने डीसी इन्वर्टर में कन्वर्ट किया। कन्वर्ट करने के बाद हम इसको यूपीएस के ऊपर भी चला सकते हैं और दोस्तों इस फ्रीज़र को हम बिजली के ऊपर भी चला सकते हैं। बहुत ही कम यूनिट लेगा। मुकम्मल डिटेल आपको बताऊंगा कि ये हमने कैसे कन्वर्ट किया, आगे वीडियो में चलकर बताने वाला हूं दोस्तों। और इस इन्वर्टर को हम 500 वाट के छोटे से यूपीएस के ऊपर भी चला सकते हैं। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल शहजाद कूलिंग सेंटर। जी दोस्तों, आज मैं आपको दिखाने वाला हूं कि हमने एक नॉन इन्वर्टर सादा डीप फ्रीज़र को डीसी इन्वर्टर में कन्वर्ट किया है। कैसे कन्वर्ट किया दोस्तों, मुकम्मल तरीक़ाकार आपके साथ शेयर करने वाला हूं। पहले तो दोस्तों आप इसकी कूलिंग देख लें, क्योंकि पहला सवाल लोगों का यही होता है कि भाई फ्रिज कूलिंग कैसी करता है। ज़बरदस्त कूलिंग है दोस्तों, बेहतरीन रिज़ल्ट है इसका। और दोस्तों आप इसकी जगह फ्रिज को भी डीसी इन्वर्टर में कन्वर्ट कर सकते हैं और इसको यूपीएस के ऊपर भी चलाएँगे दोस्तों। यूपीएस के ऊपर चलाने के बाद हम इसको छोटे से इन्वर्टर के ऊपर भी चलाएंगे। आपको मुकम्मल डिटेल इस वीडियो में बताने वाला हूं। और ये अगर हम बिजली के ऊपर चलाएं तो हमारे कितने यूनिट लेगा, मुकम्मल फार्मूले के साथ आपको एक्सप्लेन करूंगा दोस्तों। हमारी वीडियो के साथ जुड़े रहेंगे तो इंशाल्लाह आपको ज़रूर फ़ायदा होगा। जी दोस्तों, कूलिंग का रिज़ल्ट आपने खुद देख लिया। अब ये हमारे पास जो फ्रीज़र है ये बिजली के ऊपर चल रहा है दोस्तों। एक ही दोस्तों इसका स्विच होता है, आप इसको बिजली में लगा लें तो ये बिजली के ऊपर चल जाता है। और अगर इस बैटरी के साथ आप इसको चलाना चाहें तो साथ ये 500 वाट का इन्वर्टर लगा दें दोस्तों, ये फ्रीज़र इस इन्वर्टर के ऊपर भी चल जाएगा आसानी से। दोस्तों मैं पहले तो आपको ये फ्रीज़र इस यूपीएस के ऊपर चला कर दिखाऊँगा और उसके बाद हम इसको इन्वर्टर के ऊपर चलाएँगे इस बैटरी के ज़रिए। और आखिर में हम बात करेंगे हम सोलर से इसको कैसे डायरेक्ट चला सकते हैं दोस्तों। मुकम्मल तरीक़ाकार आपके साथ शेयर करूंगा। जी दोस्तों, मेरे पास ये 50 एम्पेयर की एक बैटरी और हुमेज का ये यूपीएस है जो कि 660 वाट का है, आप देख सकते हैं। इस यूपीएस के ऊपर मैं इस डीप फ्रीज़र को चलाने वाला हूं दोस्तों। ये डीप फ्रीज़र पहले नॉन इन्वर्टर एक सादा फ्रीज़र था। अब अगर उस सादा फ्रीज़र को मैं इस यूपीएस के ऊपर डालता चलाता तो ये कभी नहीं चलता दोस्तों। मैंने इसको डीसी इन्वर्टर में कन्वर्ट किया है। कैसे कन्वर्ट किया है वो मुकम्मल डिटेल वीडियो मैंने अपने चैनल के ऊपर अपलोड किया है दोस्तों, आप जाकर देख सकते हैं। लिंक डिस्क्रिप्शन में मौजूद है दोस्तों देख सकते हैं। यूपीएस मैंने ऑन कर लिया है। अब इस फ्रीज़र को इस यूपीएस के ऊपर चलाता हूं दोस्तों। डीसी इन्वर्टर में कन्वर्ट करने के बाद इसका टार्क बिल्कुल ख़त्म हो गया। और जब इसका टार्क ख़त्म हो गया तो हम इसको यूपीएस के ऊपर भी आसानी से चला सकते हैं और 500 वाट के छोटे से इन्वर्टर के ऊपर भी दोस्तों आसानी से चला सकते हैं। और मज़े की बात यह है कि अगर हम इस फ्रीज़र को बिजली के ऊपर चलाएं तो दोस्तों बिजली का ख़र्चा हमारा बहुत ही कम होने वाला है। मैं आपको इसके एम्पेयर चेक कराता हूं चला के। ये एक्स्ट्रा लीड मैंने इसलिए लगाई है ताकि आप लोग इसके एम्पेयर देख सकें, क्योंकि टार्क इसका बिल्कुल नहीं है। ये करंट इसका ऑन हो गया है यूपीएस का दोस्तों, देख सकते हैं। फ्रीज़र की लीड मैंने लगा दी है। अब अपना क्लम मीटर मैं इसके साथ अटैच करता हूं और आपको इसके एम्पेयर चेक कराता हूं दोस्तों। एम्पेयर चेक कराने के बाद हम इसके वाट निकालेंगे और देखेंगे कि ये 1 घंटे में कितने यूनिट हमारे लेगा दोस्तों। एम्पेयर मीटर मैंने लगा दिया, बटन ऑन करने लगा हूँ। देखें मीटर के ऊपर कोई टार्क नहीं है दोस्तों। फ्रीज़र हमारा ऑन हो चुका है। जो ही फ्रीज़र ऑन हुआ सिर्फ 3 4 5 पॉइंट दोस्तों ये करंट ले रहा है। 5 पॉइंट दोस्तों ये करंट ले रहा है तो ज़ाहिर बात है इसने यूपीएस के ऊपर भी चल जाना है। अब दोस्तों अगर हम इस 5 पॉइंट को वाट में कन्वर्ट करें तो सिर्फ़ और सिर्फ 90 वाट ये करंट ले रहा है दोस्तों, क्योंकि हमारे पास जो 5 पॉइंट हैं वो 90 वाट के बराबर होते हैं दोस्तों। और दोस्तों 90 वाट हम आसानी से यूपीएस के ऊपर चला सकते हैं, कोई मुश्किल वाली बात नहीं है दोस्तों। आपके सामने ये लोड सारा चल रहा है यूपीएस के ऊपर। इस फ्रिज का पंखा भी चल रहा है और साथ में ये कंप्रेसर जो कि डीसी इन्वर्टर हमने इसको लगाया हुआ है आपके सामने, ये भी दोस्तों चल रहा है। अब अगर हम बात करें कि इस डीसी इन्वर्टर फ्रीज़र को हम बिजली के ऊपर चलाना चाहें तो एक दिन के कितने यूनिट लेगा दोस्तों। 90 वाट के जो यूनिट एक दिन के बनते हैं वो सिर्फ़ और सिर्फ 1.5 यूनिट बनते हैं दोस्तों, और महीने के सिर्फ 45 यूनिट। अब भाई बिजली की भी बचत होने वाली है और बड़े सोलर सिस्टम के खर्चे की भी बचत होने वाली है। हमने ये एक सादा फ्रिज को डीसी इन्वर्टर में कन्वर्ट किया, उसके बाद इसको यूपीएस के ऊपर भी चलाएं और छोटे
छोटे से सोलर सिस्टम के ऊपर भी चलाएं, जिसमें सिर्फ 200-150 वाट की प्लेट आप लगाकर इसको रन कर सकते हैं। देख सकते हैं 500 वाट के इस इन्वर्टर के ऊपर मैंने इस फ्रीज़र को चला दिया है। आपके सामने ये बड़ा बेहतरीन तरीके से चल रहा है और इसका रिज़ल्ट भी मैंने आपको दिखा दिया, कूलिंग भी मैंने आपको दिखा दी। बड़ा ही बेहतरीन ये तरीका हमने निकाला है, जिसमें हम बड़े सोलर सिस्टम के ख़र्चे से दोस्तों बच सकते हैं, हम बिजली के महंगे बिलों से बच सकते हैं, हम फ्रिज को सोलर पर चला सकते हैं। बहुत ही आसान तरीका। और इसके बाद अगर हम बात करें कि हम सोलर पर इसको कैसे चलाएं, आपके सामने ये डायग्राम दोस्तों, और 150-180 वाट के 2 पैनल पैरेलल में इसके कनेक्शन, 20 एम्पेयर का कंट्रोलर और एक 500 वाट का इन्वर्टर, दैट सेट। उसके बाद हमारा फ्रिज सोलर के ऊपर चल जाएगा बगैर कोई टेंशन के, बगैर कोई बड़े भारी सोलर सिस्टम लगवाने से। मिलते हैं एक नई वीडियो में नए कंटेंट के साथ, तब तक अल्लाह हाफ़िज़।